उम्मीद करता हूँ कि आप ठीक होंगे। घर के बच्चों कितना हो जाएगा, छोटा सा हो जाएगा। हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, अच्छे से कमेंट करें। तो चलो चलते हैं गेम की तरफ। अरे भाई क्या बात है, भाई क्या साइड मारी। मेरे ख्याल से 6 पॉइंट मिडल से पहुंच सकते हैं। इसके बाद और भाई छिट गेम ओवर। अरे भाई छिट गेम कर सकती है ना। 6.8 मेरा दिल कह रहा है कि हम जा सकते हैं 4.8 के 6 के करीब। अरे भाई फिर सेकेंड। ओ भाई क्या करें और क्या कोई हमारे पास नहीं है तो फ्यूल हमारा जाता है। ये बात है भाई साहब। तो मेरे से बनकर 9 हो गया, ये 10 हो गई। शुक्र लगा 6 पॉइंट इधर ऊपर स्टेज। और अरे आराम से इतनी टक्कर ना ले। 5.6। अरे भाई लग रहा है मुझे इतनी स्पीड में जा रहे हैं ना, टक्कर तो होनी 5.2 के पास आ गए हैं। शुक्र लगा भाई इधर से बचाऊं। 4.8। अरे भाई साहब टच नाउ 4.8 4.4। अरे भाई साहब यस चलो कूद 4 पे आ गए। अरे भाई साहब 4.6 पे आएंगे। 4.2 आएंगी। भाई अरे भाई 3.2 पे आ गए थे, मगर अब 0 ही जाना था। फिर यार शिट क्या करें। नहीं अपना दारा छोड़ना, हम भी जाते रहेंगे, मुझे कोई टेंशन नहीं। अब तो जाना पड़ेगा 3 पॉइंट यार। इतना मुश्किल स्पीड कब हो जाती है। वो वही सब गेम ओवर फिर से। शिट यार क्या करें। और भी छोड़ना कर कौन छोड़ सकते। फिर से साइड तो क्यों जा रहा है मिट्टी की तरफ। दोबारा से कभी मौका तो आके हम जा रहे हैं। और यार इसका काम ही नहीं बनता है जाने को। गेम ओवर करवा दी है। बात नहीं जाने दे। यस यार कौन के चक्रों में गेम ओवर हो गई है। ज़्यादा लगाया था। और भाई तो आ गया भाई, उसको नजर नहीं आया। तो कर लो। अब करेंगे।
यार क्या कर रहा भाई। माशाल्लाह। ओ भाई न करना लग क्या गया बात है है। भाई। अब देखते भाई इसने हमारा बहुत टाइम ओ भाई साहब ये क्या, ये क्या हो गया भाई साहब। अच्छा जी क्या हुआ। गाड़ी पेट्रोल। ओ भाई मुझे तो लगती है यार, मगर फिर भी। वही कमाई चेक करें वो नहीं चेक करें। और भाई ओ यार जाने दे, ओ भाई जाने दे। अरे भैया ओ भाई अरे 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 भाई यार आराम से। अरे भाई अरे भाई इधर से अरे भैया आराम से आराम से आराम से आराम से इजी इजी। यस कमाल यार अभी मगर 4 मिनट्स कम है ना, मतलब 6.4 मिनट। अब 6 पॉइंट आई, अगर अच्छी गेम जा रही हो ना फिर मजा आएगा। ओ बोलो 5.6 दो भाई, ओ भाई कमाल है यार, लेट हो गया। और कमाल है यार 4.8 यस। मेरे को 3 पॉइंट पे नहीं जा सकूँ, मगर आप सामने ही है सब कुछ, आप तो फैसला छोड़ रहा हूँ। अरे भाई यार 4 पॉइंट शिट शिट। ओ भाई किधर से निकाली यार, निकाली 3.6। ओ यार ये गाड़ी में तरफ हल्की सिंचाई में निकली, मगर फिर से भी गेम ओवर हो गई, अब दोबारा से करनी पड़ेगी। ओह शिट यार, अब दोबारा से करनी पड़ेगी। क्या करूं? ओह भाई हमारी गाड़ी हमारे भाई आपको मैंने बताया था सॉन्ग का नाम गेम ओवर कर दी हमारी, मगर अब हम क्या करेंगे, क्या तो क्या करेंगे, तो करना पड़ेगा हमें, वो भी जल्दी से। टाइम भी हमारे पास कम है, 6.4 मिला। कई राशि जो मेरे को तो अपना ख्याल रखेगा, हमारे चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करें, पहले हम आपको अच्छी रिकॉर्ड रखेगा, अपनी दुनिया में हमें याद रखेगा। अल्लाह हाफिज़, इतना बहुत सारा ख्याल रखेगा, अपनी दुआओं में हमें याद रखेगा। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामुअलैकुम गाइस, उम्मीद करता हूँ कि आप ठीक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। अस्सलामुअलैकुम गाइस, उम्मीद करता हूँ कि आप ठीक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। आज हम खेलने लगे हैं कार, तो आपको बताया पिछले पार्टी, और हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। चलो चलते हैं गेम की तरफ। अरे भाई पिछली बार तो हम 3 पॉइंट पे 2 पर पहुँच गए थे, और क्या करें यार, 5.6 पे कुछ तो करना पड़ेगा, दया दार का कुछ काला है। अरे भाई अभी से पकड़े गए ना तो समझ ले फिर। अरे भाई गेम ओवर हो गया, मगर हमारा के जो दोबारा से ट्राई तो करनी पड़ेगी यार। अरे भाई चल चल जॉन चल। और यार क्या करें।
भाई गाड़ी गई गाड़ी गई। कोई कार हमारी। अरे भाई हमारी ब्लू कलर की कार है, मतलब क्या करें, मजा ही बड़ा आता है यार। अरे भाई क्या बात है, 6 पॉइंट पे मारना। यस आ गई यार भाई। अरे भाई कमाल कमाल। अरे कोई क्या ही कमाल है भाई। इंडिया में जी वैगन बहुत ही भाई, मेरा पेट्रोल भी नहीं जाया हुआ, उसने टिक्का लगा दिया। और यहाँ तक सामने कंजर में मेरे जीप में भाई अब बस के खत्म मेडल देना चाहिए। खत्म करो भाई, काम पर भी फोकस करना है, ऐसे बड़ा बिजनेसमैन बना जाता। अरे भाई बेइज्जती करके रखना है उस टाइम का। यार, कोई बात नहीं। 3.2 पे ओ यार काम शुरू हुआ है। कितना रश है यार। मगर कोई बात नहीं। अरे भाई अरे ओ यार गेम ओवर दोबारा से। चल चल चल। अरे भाई कमाल है यार। पैसा बच गया। क्या करना है? ओ शिट यार, बहुत उम्दा बैटिंग है, क्या भैया। बहुत उम्दा। यार दोबारा से गेम अरे यार फिर तो गेम ओवर हो गई है। क्या कर रहे हो? गेम ओवर करी जा रहे हो। यार बहुत बैटिंग जा रही है, उदा बैटिंग कर रहा है यार। तू तेरा चिकिया ही मारा है यार। क्या कहते हैं नजर ही नहीं आ रहा था इतना। अरे भाई पूरा देखो ना, पूरा देखो। अरे भाई क्या करना यार। और भाई बड़ा आसान। अम्मा बचपन। अरे भाई ओ भाई तो कैसे आप लोग मैंने पैसा ये क्या हो गया। अरे भाई ये बड़ा आने लगे रमजान में कोई क्यों बनता है। सॉरी रमजान का रमजान है, आज फिर रमजान है। मैंने रोजा रखते फिर भी आपसे लिए निकालो बस याद रखना।
हफ्ते पहले अब ये वीडियो मैंने छोड़ दी थी मैंने रोने के बाद सारी चीज़ें मैंने नमाज पढ़ के फिर मैं आगे वीडियो बना रहा हूँ इस टाइम आपको क्या बताऊँ टाइम हो गया गाइस 8:24 हो गया टाइम और आपको पता है आज सारे बिजनेस से कुछ काम लाइफ ऐसी आगे बढ़ती है कामयाब आपका वही होगा और आपके मुंह पे सारे पैसे सुनेंगे भाई ये कहना ना सुना पैसा कंपनी बस पैसा चाहिए लाइफ में वीडियो गाइस आज के लिए इतना ही तब तक के लिए बाय बाय मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगी नेक्स्ट वीडियो में आपको जल्द से जल्द मिलेगा बाय बाय गाइस अपना बहुत सारा ले बजाए बाय डायलॉग ना बोलना कर रहे तो डायलॉग बहुत अच्छे यार ये कर रहा तेनू हेलो यार अल्लाह यार फिर से नाका तोड़ दिया हमने 6 पॉइंट ये 1 मिली लोग हो जाने से चलो 8 9 कमाल है पहुंचो बाय चलो भाई साहब यार फिर से गेम जबरदस्त गेम होगा यार लैपटॉप गिरा दिया शिट शिट यार 6.4 टाइम कम है हमारे पास चल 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 अरे भाई तो गाइस आज की वीडियो में इतना एंड करता हूं अपना ख्याल रखिएगा हमारे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए तो आज की वीडियो गाइस इधर ही एंड करो अपनी दुआओं में हमें याद रखिएगा अरे भाई क्या करेंगे अरे भाई क्या करो यार